हाँ तो दोस्तों सुबह के 5 बजे हैं, अभी हम लोग जगह हैं यहाँ पे। एकदम मौसम का आनंद आ रहा है, एकदम मस्त फीलिंग हो रहा है। एकदम देख सकते हैं आप लोग, ये पहाड़ से डायरेक्ट पानी आता है नीचे की तरफ। इसी को पार करके हम लोग को जाना है। इस जगह का नाम है अमवा चुहाड़ी। अमवा चुहाड़ी ये जगह का नाम है। अमवा चुहाड़ी होटल में रुके थे हम लोग। थोड़ा सुबह में कुछ दोस्त लोग हैं जो सोया है अभी, इसकी वजह से मैं थोड़ा घूमने आ गया इधर। ठीक है दोस्तों, और दिखाते हैं आपको लोकेशन कैसा कैसा है। पैर भी स्लिप कर रहा है इधर। ठीक है, जा रहे हैं लोग आगे। यहाँ पे दुर्गा जी का और क्या बोलते हैं, हनुमान जी का मंदिर भी है। ठीक है, ये आधा दूर ही है। अब यहाँ से चलेंगे थोड़ी देर बाद।